अच्छा, ये भी कपड़े की ही कैटेगरी, अलग से नहीं। ये सारे जो दिए हुए हैं ये कपड़े की कैटेगरी के हैं। ये मिक्स है, मतलब डेली यूजेस के आपको कपड़े धुलने हैं तो इस पे आप धुलेंगे। हाँ। जैसे आपने ये सिलेक्ट किया, ठीक है, यहाँ से आप टेम्परेचर देखना चाहो तो टेम्परेचर, जैसे बढ़ाना है टेम्परेचर। अच्छा, ठीक है। प्रेस करते जाओगे, ये बता है, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करोगे आप, ठीक है। ये ड्रम, ये कैटेगरी आपने यहाँ सिलेक्ट कर दी, हाँ, टेम्परेचर सेट कर दिया आपने, ठीक है। वैसे आप हर कैटेगरी में टेम्परेचर सेट रहता है। जैसे अच्छा। कॉटन में 40 है, इस पे नहीं है मिक्स में कुछ भी, है ना। अच्छा, आप कर सकते चाहो तो, इस पे भी नहीं है, हाँ, इस पे में तो हो गई, इस पे आपका 90 डिग्री। ये मेरे हिसाब से जो बेडशीट वगैरह जो ज़्यादा गंदे कपड़े रहते हैं ना, उनके लिए जिसमें ज़्यादा गर्म पानी, ठीक ठीक है। इस पे नहीं है, तो जिस पे रहेगा, जिसमें लगेगा उनको। हेलो, ये इसको जा हेलो, हाँ मैं जा रहा हूँ, अभी जाऊँगा ना तो मैं पता कर दूँगा, मैं ले आऊँगा, ठीक है, दिक्कत मत। अरे मैं खुद आ रहा हूँ ना, मिक्स में सिलेक्ट किया, अब ठीक है, मैनुअल कर दिया, हाँ, ठीक है। हाँ। अब ये वॉश होने के लिए इंडिकेशन दे रहा है, पानी लेगा, ठीक है, आपके कपड़े पानी भरने के बाद चालू हो जाएगा। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना, फिर वो धुल के सूख के मिलेंगे आपको, ठीक है। पावर ऑफ किया, अभी ये 1-2 मिनट जब तक उसकी वो नहीं होती, लॉक हो गया होगा। हाँ, फिर मेरी बात कीजिए। हाँ, तो मेरे हिसाब से तो अभी नहीं डालते तो ज़्यादा सही। ठीक है, स्टार्ट करना है, सब वो पानी लेगा फिर घूमना स्टार्ट हो जाएगा। ये आपका इसीलिए दिया हुआ है, ठीक है, पता चलो मेरे जाने के बाद आप इसको फिर। हाँ हाँ, ये क्या है? ये पाइप के लिए ऐसा दिया है, यहाँ कुछ आप चीज़ें हैंग करोगे जैसे, अच्छा, इसमें तो ये पाइप आपका ऐसा जाएगा इसके अंदर, इसके लिए दिया हुआ है। तो यूजेस बहुत लग रहा था, तो कंपनी ने दिया हुआ है कि अच्छा, आपको ऐसा करना है। नीचे थोड़ी हो रहा है, देखना वो कौनटा नीचे चला जाएगा। और ये जैसे पानी मार के पहले तो रुकता नहीं, अपन सही से यूज करेंगे तो रुकेगा नहीं, प्रेशर पानी का अच्छा रहेगा तो रुकेगा नहीं। प्रेशर मान लो यहाँ तक नहीं आ रहा है, इधर ही आ रहा है, तो निर्मल हल्का हल्का से जमने लगता है, और प्रेशर सही आ रहा है तो पूरा चले जाता है। काम करते हैं। दूसरा वो बोर्ड डालना पड़ा।